तो और मेरे भाइयों क्या हाल चाल है यार। आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं पबजी मोबाइल लाइट। ये मैच देखना भाई, तुम कतई मस्त होने वाला, लास्ट तक जरूर देखना। अभी एक बंदा आया था कोट पैंट पहन के, मैंने कर दी उसकी ऐसी तैसी। देख रहे हो भाई पिस्टल की पावर, आगे भी तुम्हें दिखाऊंगा कि पिस्टल की पावर क्या होती है। अभी तो कोई भी गन नहीं मिली है मुझे, बिल्कुल भी। कतई गरीब की तरह घूम रहा हूँ अभी मैं, गरीब हो चुके हैं हम अभी। सेफ जोन के लिए भी जाना पड़ता है। तो मिल गया एनर्जी ड्रिंक। अभी एक किल कर दिया था मैंने इस पिस्टल से ही अच्छा लगा मुझे। था भाई पिस्टल से किल कर दिया बंदे को। बॉट था, बॉट बॉट बॉट। ये देखो भाई पिस्टल की ताकत। एक बंदा कर दिया हमने ढेर। इसे कहते हैं भाई पिस्टल की ताकत। किसने आज तक पिस्टल चलाई है? और वो भी 2 बंदे किल किए हैं पिस्टल से। चलो भाई इसकी एमो ठीक, बाद में देखेंगे इसको पहले। भाई थॉमसन बहुत अच्छी रहती है, थॉमसन एसएमजी भाई बहुत अच्छी लगती है मुझे। कमेंट में आप ज़रूर बताना कि आपको कौन सी गन अच्छी लगती है, ज़रूर कमेंट में बताना। इसको तो इसने मार दिया था। अभी इस बॉट के पास कुछ हुआ तो देखते हैं। थॉमसन एसएमजी की है इसमें। थॉमसन एसएमजी जिंदाबाद। अरे भाई हिल ले, क्यों खड़ा है तू? भाई तू पागल है। ओहो दोबारा से एमो। अब कोई बंदा दिखे मुझे तो बताते हैं भाई। यहाँ सेफ जोन के लिए निकल रहे हैं। चलो भाई ये 0 भाई, ऐसे कैसे? भाई मैं एमो लेने जा रहा हूँ, इसके पास मिल जाएंगे शायद। इनो खोया पड़ा। चलो 4x स्कोप मिल गया यहाँ से, तो ठीक ठाक था। एमो मैंने ऊपर देखी थी, ऊपर से लाते हैं एमो। तो गाइस अभी मैं ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ मैंने इसकी वो देखी थी एमो, तो मैं लेने आ गया। इसकी नहीं भाई, इसकी हाँ, इसकी एमो चाहिए थी मुझे। तो सही एमो मिल चुकी है। अभी सेफ जोन के लिए निकलते हैं। तो अभी चलते हैं जल्दी जल्दी से। तो ओके गाइस अभी मैं पहुंच चुका हूँ सेंट्रल रोड। यहाँ देखते भाई बंदे तो मिलने चाहिए, कतई बंदे नहीं मिलेंगे तो क्या ही मिल सकता है। अभी कोई भी मार सकता है हमें आराम से। अभी खुले में इस घर में लूट में जाते हैं। अभी पड़ी कहाँ से पड़ी? ऊपर से पड़ी ना? कहाँ से पड़ी? साइड से मार रहा था मुझे एक बंदा, और मैंने इसको बहुत पीछे से आगे से भी दोनों साइड से मारोगे। लो तुम्हारी तो अब कहाँ चला रहा तू गोली? बॉट ले ले, थॉमसन है समझिए मेरे दोनों। चलो अभी निकलते हैं, इसे सुला देते हैं। बिल्कुल कतई मारेंगे तो नहीं, इसको सुलाएंगे। सो जा सो जा सो जा सो जा। कहाँ गए? सो जा, नहीं तो तेरे खानदान को पता चल जाएगा। तेरे खानदान को पता चलेगा तो सो जा आराम से। अभी थॉमसन एसएमजी चलाता हूँ तो भाई इनको पता चल जाएगा। पूरी स्क्वाड है यहाँ पे इनकी। तो ऊपर देखता हूँ, ये भाई क्या ही क्रश किया, ऐसे तो रश का क्रश कर दिया मैंने।
अब हमें और भी लूट चाहिए, इतनी लूट से हमारा पेट नहीं भरता, समझ रहे हो ना। चलो ऊपर देख लेते हैं कोई बंदा हो तो। आई डिस्कवर डैट देर इज नो बंदा, वेर इज बंदा, देर इज नो बंदा। चलो यहाँ से निकलते हैं। अरे भाई कहाँ दिख रहा, मतलब कहाँ खड़ा है भाई तू, कुछ समझ में आता है तुझे? भाई पबजी मोबाइल लाइट है, बता दें हमें लूट चाहिए थी, हमें अच्छी खासी लूट मिल गई है। 117 गोली इसमें आ गई, थॉमसन में थोड़ी कम है, इससे भी हमारा पेट नहीं भर रहा। भाई हमें नहीं चाहिए कि हम फिलहाल तो थॉमसन से ही मारेंगे, 5 और किल करेंगे। चलो भाई थॉमसन की एसएमजी भाई कमेंट में ज़रूर बताना कौन सी पसंद है तुम्हें। मैं इस पे चढ़ने की कोशिश कर तो रहा हूँ, चढ़ नहीं पा रहा, कभी कभी चढ़ जाता हूँ लेकिन अब नहीं चढ़ पा रहा। ओ भाई साहब बच गया क्या धमाका हुआ था। ओ भाई हाँ अच्छा भाई, तीसरा नंबर आ रहा है ना मेरे साथ, हाँ ना दोस्त को भी कोई दिक्कत नहीं है। भाई आजा जल्दी आजा, बहुत बम पटाखे फूट रहे हैं आजकल। ए बंदा बॉट बूट रहने दे, तेरे ना होए। वो प्रो था के हम लोग तो खून की लड़ी लगा देते हैं। अच्छा लगा, थोड़ी गुट्टी भी ले लेना, एक और गुट्टी बस ले गया भाई। बोट था बोट, बाबूजी पैंट कोट पहन के आया था। चलो कोई दिक्कत नहीं है, अभी जोन के लिए चलेंगे। ये रहा बंदा, देखता है इसको बंदे को, प्रो है भाई। शॉटगन, वो शॉटगन चला रहा है, मेरी फट रही है इससे। ओ भाई मार इसकी। शॉटगन चलाने का टाइम ही ना दिया मैंने इसको। चलो बहुत सही भाई, प्रो था वैसे तो, देखा जाए तो थोड़ा बहुत। फिलहाल तो हम पी लेते हैं थोड़ी बहुत कि हाँ भाई लगे, पी रखी भाई बंदे ने, अच्छी मार रखी। तो भाई लोग अभी मैंने स्किप करके दिखा दिया आपको, अभी हम जा रहे हैं सेफ जोन के लिए। अपने सारे बंदे अलाइव हैं, कोई दिक्कत नहीं है, 7 किल हैं अपने ही हैं, 7 किल वैसे तो, आगे देखते हैं क्या होता है। गाड़ी लेके आ रहा भाई, कहाँ से, डर रहा है क्या किसी से? हम देखते हैं, वैसे तो लूट रखा होगा बंदे ने यार, इट्स पॉसिबल। भाई तुम उसको संभालो, मैं लूट लेता हूँ थोड़ा बहुत। अबे मुझे अच्छी नहीं लगती है, मारो इसके मारो। ये 8 किल। अबे ढंग से तो गोलियां चला लो, किल भी मैंने चुरा लिए तेरे। अल्लाह चल भाई कुछ फालतू की चीज़ निकाल देते हैं। निकल तू डस्टबिन में, निकल तू भी निकल। भाई लूट में जाने से अब क्या कर सकूँ मैं? 8x का स्कोप है भाई मेरे पास, AWM जैसी चीज़ तो है ही नहीं। हाँ भाई कहाँ से बंदूक चला रहा है? ओ भाई ओ मज़ा ही आ गया। एक बंदा और अलाइव है, कहाँ है भाई मुझे बता दो बाबूजी। अबे मेरे कैसे मार रहा है? तो लो भाई कतई इजी चिकन डिनर। MPV का खिताब हमने लिया, 10 किल। बता भाई 15 मिनट का मैच हमने 10 में ही कंप्लीट कर दिया, 10 मिनट में। 15 मिनट का 10 मिनट में ख़त्म। इसका नेड मारूंगा भाई, हिल नहीं रहा ये।
क्या बात है। नेड ले भाई, इसे कहते भाई नेड के मजे, नेड के मजे लो भाई। ये अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना। और मैंने पूछ ही लिया था आपसे कि थंबनेल में बताना कि कौन सी गन आपको अच्छी लगती है। मुझे तो थॉमसन ज़्यादा अच्छी लगती है, अगर मिल जाए तो थॉमसन और AWM ज़रूर बताना। और इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना और चैनल जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।